नमस्कार आप देख रहे हैं आपका अपना डिजिटल मीडिया मन की आवाज जहीर खान के साथ धारावी पुनर्वसन प्रकल्पा मध्य झोपड़पट्टी धारक आता मुलू नर कुर स्थलांतर कर शासन निर्णय जाहिर है सरकार शिंदे गट स्थानिक आमदार मंगेश कुरकर विरोध के लिए जाने आज कुर्ला में डेयरी के जगह पे जो धारावी के लोगों का पुनर्वसन का जिया निकला हुआ है शासन निर्णय निकला हुआ है इसके विरोध में आज वासियों ने बहुत ही प्रदर्शनीय ऐसा निषेध आंदोलन यहाँ पे व्यक्त किया और सभी वासी यहाँ पे उपस्थित थे सभी पक्ष लोग यहाँ पे उपस्थित थे और सभी ने इस प्रकार का निषेध व्यक्त किया हुआ है मैंने खुद तीन साल से मैं इस बारे में आ, पाठपुरा करो कि किसी भी हालत में ये हमारे ये डेरी की जगह जो है वो वा हमारे वासियों के लिए ही उपलब्ध होनी चाहिए और इसीलिए मैं वहाँ पे उन्होंने मैंने प्रपोजल भी रखा हुआ है शासन के सामने और मैंने बोटानिकल गार्डन वहाँ पे होना चाहिए वहाँ पे क्रीड़ा संकुल होना चाहिए अंधेरी क्रीड़ा संकुल की धरती पर और ऐसा प्रस्ताव मैंने रखा हुआ है माननीय मुख्यमंत्री शिंदे साहब ने भी उसमें पॉजिटिव रिप्लाई दिया हुआ है मैंने उन्हें कुल्ला पोस्टल में आके वैसे ही स्पोर्ट्स क्लब की घोषणा भी की है और इसीलिए मैं वापिस एक बार उनको विनती करने वाला हूँ और मुझे आशा है कि निश्चित रूप से मुख्यमंत्री और हमारी सरकार जरूर इस रूप में निर्णय लेंगी और धाराविका जो पुनर्वसन का जो काम का उन्होंने किया हुआ है अधिकारियों ने वो रद्द करेगी और यहाँ पे बॉटनिकल गार्डन तो और क्रीड़ा संघ को निर्माण करेगी आपकी सरकार का विश्वास में नहीं, नहीं लिया गया आपको ये ऐसा करते हो क्या ऐसा है कि अधिकारियों का जो मनमरी कारोबार है उसके विरुद्ध में कभी कभी वो निर्णय सरकार को और तो मंत्रियों को भी मालूम नहीं गिरी जाते तो ऐसे जो निर्णय है इस निर्णय का विरोध करना बहुत जरूरी रहता है सरकार भी अपनी है लेकिन बाला साहब ठाकरे जी ने हमेशा कहा है कि अन्याय के विरोध में हम आ, हमें आवाज उठाना ही चाहिए और मैं तो एक शिवसैनिक हूँ एक नागरिक हूँ तो इस रूप से मैं जरूर इस अन्याय के विरोध में आवाज हम लोग खुलावासी ने आज उठाया है और आगे भी जाके जब तलक हमें हमारा न्याय मिलता नहीं तब तलक ये आंदोलन चालू रहेगा आता सरकारची जमीन असल्यामुळे सरकारने असा विचार केला याला कुणी विरोध करणार नाही आणि म्हणून त्यांनी जो सच आता हा प्रकल्प जो आहे त्यांना पूर्वी मुलुडमध्ये केलेलं होतं मुलुंडमध्ये विरोध झाल्यानंतर त्यांनी मुलून त्यांनी कुर्ल्यात आणलेला आहे त्यामुळे कुर्ल्यातला विरोध पाहिला की आणखीन ते बाजूला जातील आमचं म्हणणं असं आहे ज्या जागेवर ते राहत होते तिथे त्यांना हे करा तुम्ही एफएसआय वाढवून दिलेला आहे त्यामुळे त्यांना आणखीन दोन मजल्यावर उंच करा आणि त्यांना सामावून घ्या अशा प्रकारची आमची भूमिका आहे इतर हा निरोप नक्की जाईल याची मला खात्री आहे आणि या प्रकल्पाला सर्वांनी विरोध केलेला आहे माननीय आमदार मंगजी कुडाळकर कुर्ल्या वासियांसाठी स्वतः जातीने या ठिकाणी उपस्थित राहिले आणि अध्यक्ष माननीय संजय जाधव यांना विनंती करतो की आपण आपल्या जाहीर निश्चित या ठिकाणी व्यक्त करा करतो नाम शिल्पा पहलवान आहे मैं एक की कार्यकर्ती ह अभी ये जो हमने चालू किया है ये हमारे इसके लिए हमने जो सिग्नेचर कैंपेन लिया है उसमें हमने टेन थाउजेंड लोगों से समर्थन मिला है यहाँ की जनता का भी वही उनका वही रिक्वायरमेंट है कि यहाँ पे खेलने के लिए बच्चों के लिए कोई गा गार्डन नहीं है वहाँ पे सब जगह ग्राउंड है जो पे पेड़ पौधे हो जो जहाँ पर बैठ कर हमें शांति मिल सके ऐसी जगह नहीं है तो सब लोगों का भी वही उनका सबका हमें समर्थन है तो हमें लगता है कि ये कुरला की सही में वही ज़रूरत है जो हम हमें विकास चाहिए वो मेट्रो के लिए तो हम लोगों ने सपोर्ट किया है वो 25 फाइव एकर्स का जो पूरा लैंड है उसमें से तो आ, थोड़ा सा मेट्रो को भी गया है हम विकास को कोई आ, विरोध नहीं कर रहे हैं लेकिन विकास के साथ हमारे सेहत का भी ख्याल रखना चाहिए जो हमारे उसके साथ जो जगह बचिए थाउजेंड के ऊपर वहाँ पर पे जो पेड़ है उसको बचा के वहाँ पर गार्डन होना चाहिए और लोगों की सेहत का भी ख्याल करना चाहिए थैंक यू